ऑनलाइन चलान करो, ऑनलाइन ही चलान किया ना। हाँ तो मेरा फोटो भेजना, साथ दिखाओ, फोटो दिखाओ मुझे। फोटो इसमें चलान के लिए आपने मुझे बोला, आपने सीट गाड़ी डाली, अगले ने डाली, मैंने डाली, क्यों हम वर्दी लगा के? वो आप कहेंगे ना, आपका कहने से नहीं, आर्मी पर्सन हूं। वो आई कार्ड चेक कीजिए मेरा। मेरी बात, वो आप जैसा आपको कह सकते हैं, जैसा आप मौके पे हैं, नहीं जैसा मौके पे है। उन्होंने बोला ठीक है आपका चलान बनता है, मैंने साइड पे लगा दिया। चलान बनता, हमने चलान किया, मुझे बनता। फोटो दिखाइए, कौन सा फोटो? हम जो किया आपके सामने फोटो खींचा मेरा, बिना आपने बिना क्या, बिना ही तो जो किया मशीन कैसे किया आपने? बर्बरी कर दिया। कौन बर्बरी क्यों किया? ऐसे नहीं कर सकते मेरे भाई, ऐसे नहीं होता है, बर्बरी नहीं होता है जो किया हमने। मैं भी मुलाजिम हूं, आप मुलाजिम हो, मैं मुलाजिम हूं, कोई परेशानी नहीं है। आपने नंबर डायल किया, 1000 रुपया भर दिया, कर दिया चलान। ऐसा नहीं, आपने सीट बेल्ट नहीं पहनी ना, उसका मतलब नहीं गाड़ी रोड में चला रहे हैं आपने सीट बेल्ट पहनी मेरे भाई, ठीक है? तो फिर हमारे सामने नहीं भेजी, ये आपकी सेफ्टी के लिए हमारा, हमें बताइए, ठीक है? थोड़ा सा पानी पी लीजिए। हेलो, ये जो आज ट्रैफिक पुलिस और डेल्सा की तरफ से जो अवेयरनेस रखा हुआ था ट्रांसपोर्टरों के लिए और आम लोगों के लिए, क्या कहेंगे? सर इसमें ये रखा था कोर्ट की तरफ से आज रोड सेफ्टी के लिए लोगों को अवेयरनेस करना। बच्चों को, कम उम्र के बच्चे जो हैं जो सीट बेल्ट नहीं डालते हैं, हेलमेट के बगैर चलते हैं और विदाउट लाइसेंस चलते हैं, इनके लिए ये हमने प्रोग्राम रखा था। आज ट्रैफिक पुलिस और थाने की पुलिस थी, अपने कोर्ट की तरफ से तमाम ये यहाँ नाखा वाली चौक में रखा था कि अवेयर करना हर एक आदमी को कि आइंदा के लिए कोई भी छोटा बच्चा जो 18 साल से कम उम्र का गाड़ी की ड्राइविंग नहीं करेगा, और जो भी लोग हैं हेलमेट के बगैर मत चलें। लाइसेंस के बारे में रखा था, सीट बेल्ट के बारे में रखा था, ओवर स्पीड ओवरलोडिंग कोई भी नहीं करेगा, इस बारे में आज प्रोग्राम रखा था, जिस सिलसिला में अभी भी हम कर रहे हैं, अवेयरनेस चल रही है हमारी। एडवोकेट साहब भी आए हैं और हमने कोई गाड़ियाँ सीज भी की हैं और चलान भी किए हैं। इसमें पब्लिक से क्या अपील करेंगे? पब्लिक से यही अपील है कि हम यही कर रहे हैं कि सीट बेल्ट हेलमेट डालिए, कम उम्र बच्चों को गाड़ी मत दीजिए, गाड़ी में ओवरलोड सवारियों मत बैठाएं और खुद भी ओवरलोड गाड़ी में मत बैठें, और प्रेशर हॉर्न का ज़रा एहतियात करें। और ज़्यादातर यही है कि आपने डॉक्यूमेंट्स जो हैं अपनी गाड़ियों के पास कंप्लीट करके रखें। ये नहीं है कि आप गाड़ी चला रहे हो, आप भी सीट बेल्ट, आपके साथ जो है उनकी उनको भी लाइसेंस अपना ड्राइवर होगा।